ये है दुनिया का सबसे छोटा हेलीकॉप्टर जिसका नाम है जेन H4। ये बना है जापान में और इसमें सिर्फ एक ही इंसान बैठ सकता है। इसका वजन करीबन 17 किलो है, यानी एक बाइक से भी हल्का। इसमें लगे 2 छोटे छोटे रोटर जो इसे हवा में स्टेबल रखते हैं। इसकी टॉप स्पीड लगभग 90 किलोमीटर प्रति घंटा है और ये उड़ सकता है करीबन 30 मिनट तक। इसका मतलब ये 30 मिनट तक हवा में और 30 मिनट के बाद जमीन पे। इसमें कोई भी लग्जरीनेस नहीं है और कोई भी लंबी उड़ान नहीं, फिर भी इसे कहते हैं वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट हेलीकॉप्टर। और सबसे मजेदार बात, इतना छोटा हेलीकॉप्टर देखकर लोग फिर भी पूछते हैं क्या यह सच में हेलीकॉप्टर है।